आकाश पढ़िए। खबरां दे इस बुलेटिन नाल मैं संजना शर्मा। पहला खास खबरां। पार्लियामेंट दे दोवें सभावां कल वख वख मुद्दयां ते वार वार विघन पैण करके उठाउणियां पईयां। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू केरला दे दो दिना दौरे ते ने। केन्द्र ने हथियारबंद फौजां लई 70,000 करोड़ रूपये तों वध दी कीमत दे हथियार सिलसिले खरीदण दी तजवीज़ प्रवान कीती है। केन्द्र सरकार ने कई राज्यां विच कोविड फैलण तों रोकण लई राज्यां नूं कारवाईयां वधाउण दा निर्देश दित्ता है। जम्मू कश्मीर विच रामबन अते बनिहाल दरम्यान T5 सुरंग वाहनां दी आवाजाई लई खोल दित्ती गई है। अते भारत अते आस्ट्रेलिया दरम्यान 3 एकदिना अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैचां दी लड़ी दा पहला मैच अज मुंबई विच खेडिया जाएगा। पार्लीमेंट दे दोवें सभावां विच राहुल गांधी दीआं कुछ टिप्पणियां, अडानी ग्रुप दे मुद्दे अते कई होर मुद्दयां ते वीरवार वी विघन पैणा जारी रहा। लोक सभा ते राज सभा विच रौले रप्पे दरम्यान कामकाज दिन भर लई मुलतवी हो गया। लोक सभा विच जदों पहली बार उठाए जाण तों बाद दोपहर बाद 2 बजे सभा दोबारा जुड़ी तां TMC दे MP अपने मुंह ते काले स्काफ पा के सभा दे विचकार आ गए। कांग्रेस, TMK ते दूजियां विरोधी पार्टियां अडानी ग्रुप दे मुद्दे ते सांझी पार्लीमेंटरी कमेटी तों जांच दी मंग कर रहियां सन, जदकि सत्ताधारी धिर दे मैंबर लंडन विच लोकराज बारे राहुल गांधी दीआं टिप्पणियां ते उन्हां तों माफी दी मंग कर रहे सन। स्पीकर ओम बिरला ने बार बार सभा विच अनुशासन रखण लई कहा, पर रौला रप्पा जारी रहण ते सभा दिन भर लई उठा दित्ती गई। राज सभा विच वी अजिहे दृश्य देखण नूं मिले। जदों पहली बार उठाए जाण मगरों दोपहर बाद 2 बजे सभा दोबारा जुड़ी तां TMC दे MP ए दोष लांदिआं काले स्काफ पा के सभा दे विचकार आ गए कि विरोधी धिर दे मैंबरां नूं बोलण दी आग्या नहीं दित्ती जा रही। उप सभापति हरिवंश ने रोस प्रगट कर रहे मैंबरां नूं अपनियां सीटां ते वापस जाण अते सभा दा कामकाज चलण देण लई कहा। रौले रप्पे दरम्यान सभा दिन भर लई उठा दित्ती गई। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू केरला दे दो दिना दौरे ते ने। ਉਹ ਅੱਜ ਰਾਜਧਾਨੀ ਤਿਰੁਵਨੰਤਪੁਰਮ ਵਿਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਨਗੇ। ਸਾਡੇ ਪੱਤਰ ਪ੍ਰੇਰਕ ਨੇ ਖ਼ਬਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦ੍ਰੋਪਦੀ ਮੁਰਮੂ ਕੱਲ ਰਾਤ ਤਿਰੁਵਨੰਤਪੁਰਮ ਪਹੁੰਚੇ ਤੇ ਹਵਾਈ ਅੱਡੇ ਤੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਅੱਜ ਮਾਤਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਆਨੰਦਮਈ ਮੱਠ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਕੋਲਮ ਲਈ ਰਵਾਨਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਸੈਨਾਵਾਂ ਵੱਲੋਂ ਰਸਮੀ ਗਾਰਡ ਆਫ ਆਨਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਗੇ। ਮਗਰੋਂ ਦਿਨੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਤਿਰੁਵਨੰਤਪੁਰਮ ਵਿਚ ਇਕ ਸਿਵਿਕ ਸਵਾਗਤੀ ਸਮਾਰੋਹ ਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਗੇ ਤੇ ਪੱਟੀਦਰਜ ਕਬੀਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਲਈ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਵੀ ਕਰਨਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮਲਿਆਲਮ ਵਿਚ ਅਨੁਵਾਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਅਤੇ ਡਿਪਲੋਮਾ ਦੀਆਂ ਤਕਨੀਕੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਬੈਚ ਵੀ ਜਾਰੀ ਕਰਨਗੇ। ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੰਨਿਆ ਕੁਮਾਰੀ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਉਸ ਮਗਰੋਂ ਲਕਸ਼ਦੀਪ ਲਈ ਰਵਾਨਾ ਹੋਣਗੇ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦ੍ਰੋਪਦੀ ਮੁਰਮੂ ਨੇ ਸਮੁੰਦਰੀ ਫੌਜ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰੀ ਹਿੱਤਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਲਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਵੀਆਂ ਤਕਨਾਲੋਜੀਆਂ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਰੱਖਣ। ਕੱਲ ਸ਼ਾਮ ਫੋਰਟ ਕੋਚੀ ਵਿਖੇ ਭਾਰਤੀ ਸਮੁੰਦਰੀ ਫੌਜ ਦੇ ਗਨਰੀ ਸਕੂਲ INS ਦਰੋਣਾਚਾਰਿਆ ਨੂੰ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਿਤ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਕਲਰ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ੍ਰੀਮਤੀ ਮੁਰਮੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਕ ਲੰਮੀ ਸਾਹਲੀ ਰੇਖਾ ਤੇ ਟਾਪੂ ਖੇਤਰਾਂ ਵਿਚ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ 5ਵੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਹੁੰਦਿਆਂ ਇਕ ਮਜ਼ਬੂਤ ਅਤੇ ਆਧੁਨਿਕ ਸਮੁੰਦਰੀ ਫੌਜ ਹੋਣਾ ਬੇਹੱਦ ਅਹਿਮ ਏ। ਉਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੀ ਜੰਗਲੀ ਤਿਆਰ ਅਤੇ ਬਹੁਪੱਖੀ ਸਮੁੰਦਰੀ ਫੌਜ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 75 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਸਮੁੰਦਰੀ ਹਿੱਤਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕੀਤੀ ਏ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰੇਂਦਰ ਮੋਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰੇ 11 ਵਜੇ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿਚ ਆਲਮੀ ਮਿਲੇਟਸ ਸ੍ਰੀ ਅੰਨ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕਰਨਗੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਇਕ ਇਕੱਠ ਨੂੰ ਵੀ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨਗੇ। ਇਸ 2 ਦਿਨਾਂ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ ਉਤਪਾਦਕਾਂ, ਖਪਤਕਾਰਾਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਬੰਧਤ ਧਿਰਾਂ ਦਰਮਿਆਨ ਮੋਟੇ ਅਨਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਅਤੇ ਇਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਪੈਦਾ ਕਰਨ, ਮੋਟੇ ਅਨਾਜਾਂ ਦੀ ਮੁੱਲ ਲੜੀ ਦਾ ਵਿਕਾਸ, ਮੋਟੇ ਅਨਾਜਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਅਤੇ ਪੋਸ਼ਣ ਸਬੰਧੀ ਪਹਿਲੂ ਅਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੰਪਰਕ ਸਮੇਤ ਮੋਟੇ ਅਨਾਜਾਂ ਸਬੰਧੀ ਕਈ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਸਮਾਗਮ ਹੋਣਗੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰੇਂਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਰਿਜ਼ਰਵ ਬੈਂਕ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਸ਼ਕਤੀਕਾਂਤ ਦਾਸ ਨੂੰ ਸਾਲ 2023 ਦੇ ਸੈਂਟਰਲ ਬੈਂਕਿੰਗ ਅਵਾਰਡਸ ਵਿਚ ਗਵਰਨਰ ਆਫ਼ ਦਾ ਏਅਰ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਣ ਤੇ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਏ। ਕੱਲ੍ਹ ਇਕ ਟਵੀਟ ਵਿਚ ਸ੍ਰੀ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਅਵਾਰਡ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਬੇਹੱਦ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਏ। ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਰੱਖਿਆ ਖਰੀਦ ਕੌਂਸਲ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਰੱਖਿਆ ਫੌਜਾਂ ਲਈ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਥਿਆਰ ਸਿਲਸਿਲੇ ਖਰੀਦਣ ਲਈ 70,500 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦੀਆਂ ਤਜਵੀਜ਼ਾਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਚ ਹੋਈ ਰੱਖਿਆ ਖਰੀਦ ਕੌਂਸਲ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਕਰਦਿਆਂ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਰਾਜਨਾਥ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਕੁੱਲ ਤਜਵੀਜ਼ਾਂ ਵਿਚੋਂ ਭਾਰਤੀ ਸਮੁੰਦਰੀ ਫੌਜ ਦੀਆਂ ਤਜਵੀਜ਼ਾਂ 56,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੀਮਤ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿਚ ਵੱਡੇ ਤੌਰ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਅੰਦਰ ਤਿਆਰ
ब्रह्मोस मिसाइल, शक्ति इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम अते यूटिलिटी हैलीकॉप्टर्स मैरीटाइम शामिल ने। रक्षा मंत्रालय ने कहा कि ब्रह्मोस मिसाइल सिलसिले की यह वाधू खरीद समुद्री हमले करन अते एंटी सरफेस जंगी कार्रवाईयां लई समर्थावां बधाएगी। केंद्रीय सेहत मंत्रालय ने महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरला ते कर्नाटका विच कोविड केसां विच वाधा देखे जाने मद्देनजर इन्हां राज्यां नूं जांच करन, संपर्क विच आए लोकां दा पता लाउण, इलाज करन, टीकाकरण दी पंज परती नीति अते मास्क पाउण, हत्थां दी सफाई अते शरीरक दूरी बनाई रखण दे कोविड 19 प्रति उचित विहारां दी पालना करन लई कहा है। राज्यां दे मुख सकत्तरां नूं लिखे इक पत्र विच सेहत सकत्तर राजेश भूषण ने कहा कि कुछ अजिहे राज ने जिथे केसां दी गिणती वधण दी खबर है, जिस नाल स्थानक पद्धर ते इन्फेक्शन फैलण दा संकेत मिलदा है। उन्हां ने महामारी खिलाफ लड़ाई विच हुण तक हासिल कीती प्रगति नूं गुआए बिना इस इन्फेक्शन की रोकथाम अते इस उपर काबू पाउण लई जोखम दे जायजे ते आधारित पहुंच ते चलण दी जरूरत ते जोर दित्ता है। सेहत अते परिवार भलाई मंत्री डॉ मनसुख मांडविया ने कल नवी दिल्ली च तपदिक खिलाफ कार्रवाई लई भाईवाली समारोह विखे देश भर च तपदिक जागरूकता संदेशां नाल 75 ट्रक झंडी विखा के रवाना कीते। मीडिया नाल गलबात करदिआं डॉ मांडविया ने तपदिक मुक्त भारत वल कारपोरेट्स, एनजीओज, सियासी नेतावां ते व्यक्तियां वल्लों निक्षय मित्र बन के पाई योगदान लई उन्हां दी तारीफ कीती। जम्मू कश्मीर विच मुसाफरां लई राहत वजो रामबन अते बनिहाल दरम्यान पंथियाल विखे चार लेन दे सड़क प्रोजेक्ट दी T5 सुरंग कल वाहनां दी आवाजाई लई खोल दित्ती गई। साडे जम्मू वाले पत्र प्रेरक ने खबर दित्ती है कि सुरंग नाल मुसाफरां नूं पंथियाल विच जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय शाहराह 44 ते सब तों जोखम वालियां थावां राहीं लंघन तों गुरेज करन च मदद मिलेगी। सुरंग लई संपर्क सड़क अते होर संबंधित काम बुधवार नूं सफलता नाल पूरा हो गया अते सुरंग वीरवार आवाजाई लई खोल दित्ती गई। हालांकि जैसवाल पुल अते रामबन फ्लाईओवर ते बनिहाल बाईपास नूं दोहरी लेन दा करन दा काम क्रमवार इस महीने दे अखीर तक अते अगले महीने दी 15 तरीक तक पूरा होएगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर दे सारे सरहदी जिलों विच पुलिस बॉर्डर पोस्ट बनाउण दी मंजूर कीता है। इस फैसले दा उद्देश सरहदी ग्रिड नूं मजबूत बनाउणा ते सरहदां नाल दूजी अते तीजी रक्षा रेखा बनाउणा है। साडे जम्मू वाले पत्र प्रेरक ने खबर दित्ती है कि यह कदम यह यकीनी बनाउण लई चुके गए ने कि हथियार, गोली सिक्का, फोटक समगरी, करंसी अते नशीले पदार्थ जो कि पाकिस्तान वालों घुसपैठियां जां ड्रोन राहीं भेजे जांदे ने सरहदी इलाके पार ना करन। सड़क ट्रांसपोर्ट अते शाहराहां बारे मंत्री नितिन गडकरी ने कल अर्बन एक्सटेंशन रोड प्रोजेक्ट UER दे दूजे फेज की प्रगति का निरीक्षण किया। इस मौके ते दिल्ली दे उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना, पार्लीमेंट मैंबर हंसराज हंस ते प्रवेश वर्मा, दिल्ली विधानसभा विच विरोधी धिर दे नेता रामवीर सिंह विदूड़ी, सीनियर बीजेपी विधायक विजेंद्र गुप्ता ते होर उच्च अधिकारी भी मौजूद सन। राष्ट्रीय शाहराह नंबर 347 एम दिल्ली विच एक वाधू पछमी रिंग रोड की तरह काम करेगा, जिस नाल इंदिरा गांधी अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे तक सफर का समा 2 घंटे तो घट के 20 मिनटां का रह जाएगा। पछमी अते दक्षिणी दिल्ली अते गुड़गांव तो राष्ट्रीय शाहराह नंबर 44 चंडीगढ़ अते पंजाब जम्मू कश्मीर वल ट्रैफिक लीक बदलवा रूट मिलेगा। मर्दां दी क्रिकेट विच भारत अते आस्ट्रेलिया दरम्यान 3 एकदिना अंतरराष्ट्रीय मैचां दी लड़ी दा पहला मैच अज मुंबई दे वानखेड़े स्टेडियम च खेडिया जाएगा। मैच दोपहर बाद 1:30 बजे शुरू होगा। रोहित शर्मा की गैर हाजिरी विच हार्दिक पांड्या भारतीय टीम की अगवाई करेगा। औरतों की प्रीमियर लीग विच गुजरात जायंट्स ने कल मुंबई के ब्रावन स्टेडियम च डेली कैपिटल्स नूं 11 दौड़ां नाल हरा दिता है। अज दे मैच विच मुंबई इंडियंस का मुंबई के डॉ DY पाटिल स्पोर्ट्स अकैडमी विखे UP वॉरियर्स नाल मुकाबला होगा। आखिर विच खास खबरां एक बार फिर, पार्लीमेंट के दोवां सभावां विच कल वख-वख मुद्दयां ते वार वार विघन पैन करके उठाणियां पईयां। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू केरला के 2 दिना दौरे ते ने। केन्द्र ने हथियारबंद फौजां लई 70,000 करोड़ रूपये तो वध दी कीमत दे हथियार सिलसिले खरीदने की तजवीज प्रवान कीती है। केन्द्र सरकार ने कई राज्यां विच कोविड फैलन तो रोकने लई राज्यां नूं कार्रवाईयां वधाउण दा निर्देश दित्ता है। जम्मू कश्मीर विच रामबन अते बनिहाल दरम्यान T5 सुरंग वाहनां दी आवाजाई लई खोल दित्ती गई है। आकाशवाणी तो खबरां दा बुलेटिन खत्म हुंदा है।